सीमा जी आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। बड़े प्यार से लिखे हैं शायरी को सिर्फ आपके लिए जी। सीमा जी, हमारे आंसू पोंछ कर आप मुस्कुराते रहे, कि हमारे आंसू पोंछ कर आप मुस्कुराते हैं, आपकी इस अदा पे वो दिल को चुराते हैं, कि आपकी इस अदा से वो दिल को चुराते हैं, हाथ आपका छू जाए हमारे चेहरे को, इसी उम्मीद में हम खुदा को रुलाते हैं।